मूवी बनने से पहले कोई भी नंबी नारायण का नाम नहीं जानता था, जिसे केरला पुलिस द्वारा 1994 में देशद्रोह और जासूसी के नाम पर गिरफ्तार कर लिया। बाद में जब सीबीआई जांच हुई तो पता चला कि इनके ऊपर लगाए गए सारे के सारे इल्जाम बेबुनियाद थे। लेकिन तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी और सिर्फ इस गिरफ्तारी की वजह से भारत स्पेस टेक्नोलॉजी में 20 साल पीछे चला गया, क्योंकि जिसमें नंबी नारायण की गिरफ्तारी हुई थी उसमें वो क्रायोजेनिक इंजन देश को देने ही वाले थे। लेकिन लचर व्यवस्था, भ्रष्ट पुलिस और विदेशी ताकतों की वजह से इन्हें जेल जाना पड़ा और भारत को अपना क्रायोजेनिक इंजन